बहुत सीखने मिला है भाई ये घर बनाने में मेरे को। तो भी दरवाजा वैसा नहीं बना। क्या कुछ जवाब दे दोगे कि नहीं दोगे? हार्डवेयर इज नॉट एबल टू टेक द वेट ऑफ द वार्डरोब। अब काम छोड़ के मैं यही देख रही हूँ लोगों का काम बराबर कर रहे कि नहीं। Alright, they brought it down now. Prakash has told him nobody to go to my side. Chandelier's back to its normal position. अरे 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 देखो। I am very excited. I swear. Alright guys, it's the 25th of May. Finally, हम almost settle हो चुके हैं घर में और ये partition आ गए हैं. These partitions were supposed to go over here. आपने अब तक home tour में तो देख लिया होगा. And the contractor had to of course put it and give me, but उन्होंने सिर्फ ये company से deliver करवाया and no hardware also has been given. The only thing he's given is caps. So somehow got him to talk to the new carpenter that I've put on the job. And उन्होंने बोला सीधा hold करो and घुमाओ. And that's not how it's done. So these guys are now making sure that, you know, that cap has a holding capacity to turn it properly. Otherwise, uska screw dikhega aur wo bahut ganda dikhega. This is exactly what I mean, that, you know, the jobs were done, but they are not done properly. So they look very shabby. But now these new people are smarter and they are doing the job well. Ek aur partition mein to teen aayenge. Bhaiya, idhar, jab aap pakdoge na, idhar beech mein pakad ke dikhana hai. Theek hai? Haanji, haanji. Thank you. They are doing the work outside, so they are fixing all the carpentry mistakes that are there. Ye loft bhi aap dekh sakte ho unequal hai. Ye loft had to be a very flushed manner. To aap agar aap idhar se khade rahe ke dekho, pata nahi chalna chahiye idhar do darwaze. But you can see ke idhar dekho lakda ekdam hi uneven choda hai wo carpenter ne jisne ye ghar banaya hai. And idhar bhi wo contractor ke aadmi ekdam hi matlab shabby job kiye. The lakda has completely latka out on both sides of the trapdoors. So now these guys are going to put like something to sort of stretch it. They've not made it properly. And idhar bhi ek golden patti aani thi. To abhi wo bhi wo log laga rahe hain. Aur ye bathroom ka cabinet jo pura hi incomplete chhut chuka hai. Wo bathroom cabinet bhi aaj complete ho jayega. The whole argument with the contractor is this only ki haan wo kaam kar rahe the. But jis tarike se kaam kar rahe the na, wo sahi tarika nahi tha. Matlab abhi agar ye partition unke aadmi aake lagate na, to wo log aise hold karte wo partition ko chhod dete. And the screws would be visible. It would look very shabby and it would not hold properly and turn properly the way the partition is supposed to turn. इसलिए मैंने strictly बोला कि आप सिर्फ मुझे partition देके जाओ क्योंकि मैंने actually 40,000 दिया उसका. He charged me 40,000 because he charged me for 4 partitions and he only delivered 3. And ये लोग contractors bulk में पैसा लेते तो इधर ये सब जगहों पर मेरा इतना पैसा नुकसान हुआ है. And he had to do the fitting also in that 40,000 and this is the kind of fitting he would have done. I strictly said कि आपके आदमी तो मुझे चाहिए ही नहीं because paint भी खराब करके जाते, tile भी तोड़ के जाते. I was very sure if they would have come now, they would have definitely ruined something. Now these guys are peaceful. They spoke to that contractor to understand कि उनका क्या logic था and they were like ऐसा नहीं होता मैडम, जब हम ऑर्डर देते तब हम हार्डवेयर में ही रबर फिटिंग करवाते हैं ताकि वो होल्ड कर सके और वो स्क्रू दिखे नहीं. But this guy has not given only the correct hardware. So now they are simulating it with the help of ply. और कुछ कुछ कर रहे हैं, मतलब वही कारीगर में दम नहीं होना तो फिर आपका घर मतलब कॉन्ट्रैक्टर जस्ट टेल यू ऑल दिस कि हाँ मैं कर दूंगा कर दूंगा कर दूंगा. जब कॉन्ट्रैक्ट ले रहे होते हैं इवेंचुअली द वर्क तो द कारीगर हैज टू डू. बहुत सीखने मिला है भाई ये घर बनाने में मेरे को. Anyway, अब जो नुकसान हुआ है वो तो मैंने स्टमक कर दिया है कॉस्ट एंड आई जस्ट एक्सेप्टेड इट नाउ. अभी मैं क्या ही करूँ, कितना ही रोलू मेरे गवे हुए पैसे पे. अब आगे बढ़ना है क्योंकि मुझे रहना है इस घर में. एंड स्पेशली व्हेन द पार्टीशन केम एंड इट्स आई पेड फॉर इट सो आई विल माइट एज वेल ब्रिंग इट एंड पुट इट बिकॉज इट इज अ डेकोरेटिव आइटम इन माई हाउस एंड इट एक्चुअली ऑल्सो एड्स टू द प्राइवेसी इन माई बेडरूम बिकॉज एनीबॉडी हु कम्स इनटू द हाउस कैन डायरेक्टली लुक इनटू माई बेडरूम अगर वो यहाँ से आते हैं बिकॉज हमारे घर में पैसेज नहीं है. सो इट्स सॉर्ट ऑफ क्रिएट्स लाइक अ सिम्यूलेटेड पैसेज विच इज वॉट My interior designer Krizan had in mind. वो बेचारी आज रोड ट्रिप पे है बट फिर भी मुझे वीडियो कॉल करके मुझे बता रही है किधर से कैसे लगवाना है एंड एवरीथिंग. आई रियली लव आवर किचन लो. यू डोंट इवन रियलाइज हाउ मच मनी आई स्पेंड ऑन द किचन. लाइक इट वाज वन ऑफ द मोस्ट एक्सपेंसिव रूम्स आल्सो इन द हाउस. यू नो फर्क नहीं पड़ता है बिकॉज इतना सुंदर बन गया है ना कि नाउ आई एम लाइक ओके it's fine, it was worth it. Since the hardware piece had not been bought properly by the contractor's men, the new carpenters have made this. और लकड़ी का अंदर ताकि स्क्रूज दिखाई नहीं देवे, एकदम सीमलेस दिखे ये कैप. Well, remember that mirror that the contractor made them chop completely in half. I had to pay more 3,000 and get it made now to this new measurement so that it is compatible to our door. वो मैग्नेट फुसल आता है ना, हाँ, ऐसा खाली करो तो फेंक देता है सब. हाँ, बहुत गड़बड़ी किया है ये. पता है अभी मेरे को और 3,000 देके इन लोग से छोटा करवाना पड़ा. पहले उसने फर्मा पूरे दरवाजे का दिया
और बोला लाइट नहीं लग सकता है या तो स्टोरेज नहीं, जबकि लाइट पॉइंट छोड़ा था, मालूम था लाइट वाला आईना आएगा, तो भी ऐसा किया। क्यों करते हैं मालूम नहीं ऐसा। इधर से सही है, उधर से आपको क्या निगाह नहीं पड़ेगा, सामने से निगाह पड़ेगा, इधर सिर से ना बटन में ना। हाँ एक बार आप कर दोगे तो स्विच बोर्ड वाला आके लगाएगा स्विच बोर्ड। लेकिन अच्छा एक कांच में खांचा मारा है। सब जुगाड़ वाले काम किए हैं, जबकि डिजाइनर ने पूरा दिया था कि स्मार्ट मिरर आएगा, लाइट पॉइंट है, तो भी दरवाजा वैसा नहीं बना। वरना आप कैसा दरवाजा बनाते इसके लिए? बनता लेकिन थोड़ा सा आराम से खोलने के लिए बनता ना, वो जगह रखा नहीं। कटकेगा नहीं ना लेकिन कांच, क्योंकि उसने अभी नया फरमा दिया है। ये इन लोग ने कभी वो ही नहीं प्लानिंग में लिए, जबकि ड्रॉइंग था ये बाद में। मेरे को तो एक्चुअली लकड़े के चाहिए थे और लाइट भी मेरे को हर शेल्फ में चाहिए, तो अभी बहुत खर्चा बढ़ जाएगा ना पूरा करूंगी तो। लाइट आपको लगाया ना? देखिए ना वो भी टेढ़ा लगाया, कैसा काम किया है। और ये मैंने उनको हर शेल्फ में बोली थी। दिस मिरर ऑलरेडी हैड कॉस्टेड मी 8000 रुपीज बनाने के लिए। इतना सा मिरर एक्चुअली आपको 1000-1500 रुपए में आ जाएगा, बट बिकॉज इट्स दिस स्मार्ट मिरर विद दिस टच सेंसर इट कॉस्ट मी 8000 रुपीज। एट दैट टोल्ड प्रकाश अंकल के लाइट हटाएंगे तो उसका कॉस्ट, मतलब मैंने क्यों इतना पैसा दिया, क्यों स्मार्ट मिरर बनाया और कितना डम मिरर हो गया था, बिकॉज अगर आप इधर से लाइट हटवा दोगे तो ये यूज करने के बावजूद आपको पीछे लाइट नहीं आएगी। एंड दिस हैड बीन कम्युनिकेटेड बाय द इंटीरियर डिजाइनर, यहाँ पे लाइट पॉइंट छोड़ा है एंड इट्स यू नो इट्स बीइंग ऑपरेटेड बाय दिस स्विच बोर्ड विच कम्स ओवर हियर। स्टिल ही डिड नॉट, लाइक ही जस्ट डज नॉट, दैट कॉन्ट्रैक्टर जस्ट डिड नॉट लिसन टू एनी ऑफ अस। उन्होंने कभी अंजलि की बात नहीं सुनी किचन में, उन्होंने कभी मेरी इंटीरियर डिजाइनर की बात नहीं सुनी, कभी मेरी बात नहीं सुनी, एंड हमेशा ये जस्ट बी लाइक हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा। एवरीथिंग जुगाड़ से नहीं होता है, दैट्स द थिंग। एंड देन फाइनली आफ्टर getting the mirror made or mirror delivering, he got the light completely pulled out and removed and later came to a solution ki agar aapko light bhi chahiye aur storage bhi use karna hai to hum 1-1 inch se mirror ko chhota karenge. Aur ab jab 1-1 inch se chhota kiya hai mirror to mujhe aur 3000 bharna pada, because now he is completely. Yes baby, you want to play? You also angry at Prakash? I know. ऑल दिस वाइल यू नो मैं उनको प्रकाश अंकल बोल के इतना रिस्पेक्ट दी, और अब मेरी रिस्पेक्ट इज्जत सब चली गई उनके लिए, क्योंकि उन्होंने मेरा इतना पैसे का नुकसान किया। खुद ने तो पैसा लिया और आधा काम दिया नहीं, बट ऐसे भी मेरे इतने नुकसान हुए, मतलब 8 के अभी 12000 का आईना हो गया। एंड प्लस ये नए कारपेंटर को पैसा दूंगी वो अलग ये सब लगाने। एंड लुक एट द वर्क ऑल्सो दैट हिज कारपेंटर हैज डन, मतलब इतना अनइक्वली काटा है। ये कोई तरीका होता है आईना बनाने का, जो शेल्फ बनाने का एक सरीका लाइन भी उन्होंने नहीं खींचा, और ये लैमिनेट पे कितने सारे स्क्रैचेस, और ये स्क्रैच मत गिनो, ये स्क्रैच तो उन्होंने कैंसिल आउट करने, बट ये सारा टूटम फुटाई और सारे स्क्रैचेस डेवलप हो गए लैमिनेट पे जब उन लोग कांच लगा रहे थे, ये सारा कुछ, विच इज व्हाई आई टोल्ड देम कि ये नहीं चलेगा और ये चेंज करके चाहिए मुझे। नाउ तो आई हैव कम्प्लीटली स्टॉप डीलिंग विद देम, आई हैव लिटरली हाथ जोड़ के उनको बोला आपके आदमी मेरे को चाहिए ही नहीं, क्योंकि उनके आदमी आते कुछ और काम बढ़ा के जाते हैं, बिकॉज उन लोग सब ना एकदम थूक मारी का काम करने की कोशिश करते, दे डोंट वॉन्ट टू डू द वर्क प्रॉपरली। आई डोंट नो इफ ही डजंट पे हिज वर्कर्स, दैट्स वाई द वर्कर्स ऑल्सो डोंट वॉन्ट टू वर्क प्रॉपरली, और ही इज ओनली नॉट कम्युनिकेटिंग प्रॉपरली। आई डोंट नो वट द गैप इज ओवर, आई एम वेरी फेड अप विद द कॉन्ट्रैक्टर एट दिस पॉइंट। तो मैंने अभी अलग लोगों को बुलाया एंड दे आर ऑल डूइंग द जॉब वेल, बिकॉज आई एम पेइंग देम डायरेक्टली, और मैं पैसों में मैंने कभी किसी को भी रोका नहीं, लाइक मैं जितना वो कॉन्ट्रैक्टर ने मांगा मैंने सब दिया, बट आई डोंट थिंक ही पेड हिज वर्कर्स प्रॉपरली, विच इज वाई द वर्कर्स मिस्ड अप माई हाउस सो मच, बिकॉज हर चीज वो लोग कुछ ना कुछ करना था, लाइक आई थिंक जब वो लोग ये काम कर रहे थे तभी उन्होंने मेरी टाइल में भी स्क्रैच डेवलप कर दिया, क्योंकि वो लोग ने इधर ये काम किया, लाइक लुक एट दैट, लाइक ऑल दिस हर्ट्स बिकॉज आई गॉट द फुल बाथरूम रीमेड मैन। सो एक्सपेंसिव राइट फज, मामा वर्क्ड सो हार्ड फॉर ऑल दिस मनी एंड दिस मैन दे जस्ट डोंट लिसन। मेनली दे आर डूइंग द जॉब, द नाइटमेयर इफ आई वुड हैव लेट दैट मैन्स वर्कर्स डू इट। This is how it will look in the middle. Looks really good actually. It adds a lot of character to the house. Krizan was right. ये घूमेगा तो उतने ही डिस्टेंस में घूमेगा ना? हाँ हाँ, तो आप चिपका के लगाओगे ना तीनों को? गैप छोड़ोगे, मतलब मेरा सिर्फ ये दरवाजा ब्लॉक होना चाहिए। Looks stunning. Looks like those hotels or restaurants. Krizan's design vision was superb. टाइल में होल करते समय आप बहुत ध्यान रखना, क्योंकि ये बिल्डर ने दिया है ना टाइल, हमारे पास है नहीं दूसरा। Yes, Fuzzy, watch barking. I didn't leave you. Over there, they are drilling. Then it will go in your little smally nosy, no? Smally nosy, no? Your little smally nosy would have all the dusty dust.
इधर से ओवन मारेगा हाँ. इधर से भी हाँ. ओवन मार के इधर से ओवन मार के इधर ज्वाइंट करेगा. अच्छा वायर इधर थोड़ा वायर ऐसा लंबा रहेगा. हाँ वो तो कर देगा इलेक्ट्रिशियन बुलाती हूँ. हाँ तो क्या अभी क्या आता है ना ये एक्चुअली लोग बाहर से ही इसको लगाते हैं. आप इधर से अंदर से जगह नहीं नहीं मेरे को अंदर से चीज इसलिए तो मैंने इधर लाइट पॉइंट छोड़ी थी. हाँ इसके लिए अंदर से लगवा लो जगह है ठीक. थोड़ा खोलने के बाद वायर दिखेगा तो वो ठीक है कोई बात. तो आप ये मंडे कर दीजिए ठीक है. ओके ठीक है तो ये मैं ये फिर ये करेंगे आज इन लोग के ये भी मंडे कर नहीं वो स्टील का है ना. ओह माय गॉड दिस कॉन्ट्रैक्टर इज सच अ हॉरिबल मैन. मेरा मन नहीं था अभी तक उनको प्रॉपर्ली डिफेम करने का और मैं सिर्फ अज्यूम करी थी कि वो वर्कर्स लोग का पैसा रुका रहे हैं बट वो एक्चुअली उन्होंने मेरे सारे वर्कर्स का पैसा रुकाया है. द टू वर्कर्स दैट आई वाज मोस्ट डिसअपॉइंटेड विद इन माय हाउस इज कारपेंट्री एंड पेंटिंग. ये दोनों काम में बहुत बुरी तरीके से काम हुआ है. लाइक पेंटिंग आप लोग देखोगे ना घर का मतलब यू नो इधर नहीं समझेगा आपको बट एकदम पैची तरीके से पेंटिंग हुआ है एंड बहुत ही गंदी तरीके से पेंटिंग हुआ है. आई वॉज देयर आई केम बैक फ्रॉम पेरिस व्हेन द पेंटिंग वॉज गोइंग ऑन. देयर वर ओनली टू वर्कर्स इन माय एंटायर बिग 2 BHK हाउस हु वर डूइंग सच अ शैबी जॉब. और मैं बोल भी रही थी ना उन लोगों को कुछ फर्क नहीं पड़ रहा था. सो पेंटिंग वॉज रियली बैडली डन एंड कार्पेंट्री में बहुत बकवास काम किया है. बट इलेक्ट्रिक वर्क आई वॉज वेरी हैप्पी विद एंड आई कम्प्लीटली पेड ऑफ द इलेक्ट्रिक. इनफैक्ट आई हैव पेड ऑफ द फुल मनी एट दिस पॉइंट. ही आई लाइक आई टोल्ड यू ऑल द बिल इन लाइक बल्क. तो उन्होंने कॉफी टेबल का भी बिलिंग किया था. उन्होंने पार्टीशन का ये जो पार्टीशन लग चुका है अभी इसका 4 पार्टीशन का बिल था अमाउंट में. ऐसे बहुत सारी चीजें थी. ऑफकोर्स ही सपोज टू कम्प्लीट दैट बाथरूम कैबिनेट एंड गिव अस ऑल द हार्डवेयर. सब कुछ सारे डोर के हैंडल सारे डोर के फिटिंग सब कुछ मैंने खरीदे. उनको वो पैसा मुझे वापस देना था. ऑल दिस मनी इज नाउ नॉट अकाउंटेड फॉर एंड द लास्ट का 2 lakhs I had not given him, but all of that money is like adjusted in that because he's overbilled me and still not given me the finishing that I need. In fact, now I'm going to spend another 2 lakhs to you know hire these people and get all the work done. बट इलेक्ट्रिशियन मुझे वही बुलाना था जिसने मेरे इलेक्ट्रिक का काम किया है घर का बिकॉज मुझे 2-3 ही चीजें चेंज करवानी है. ऑटोमेशन की वजह से 1 wire इज आउट सो आई जस्ट नीड टू पुट दैट इन. और अभी जो बाथरूम का कैबिनेट बनेगा उधर की वायरिंग थोड़ी करवानी है. ओनली दैट मच वर्क के लिए ऑफकोर्स आई कॉल द सेम इलेक्ट्रिशियन हु डिड माई हाउस वर्क बिकॉज आई एम हैप्पी विथ हिम. आई कॉल्ड हिम एंड ही टोल्ड मी के आपको प्रकाश भाई से बात करनी पड़ेगी बिकॉज उन्होंने हमारा पैसा रुका के रखा है. बोला है क्लाइंट से पैसा नहीं मिला है एंड इसलिए मैं नहीं आ सकता आपके घर पे. मैंने पूरा इलेक्ट्रिक का बिल पूरा यू नो 1-1 इलेक्ट्रिक. दीज पीपल डोंट चार्ज यू एज पर कॉन्ट्रैक्ट में. दे डोंट चार्ज यू एज पर द वर्क और द अमाउंट ऑफ डेज. दे चार्ज यू एज पर लाइट पॉइंट्स. कितने लाइट पॉइंट्स आपके घर में उस हिसाब से पैसा होता है. इतना सारा पता नहीं इलेक्ट्रिक का बिल इतना लंबा था. आई थिंक आई पेड अ गुड 2.5-3 lakhs फॉर इलेक्ट्रिक वर्क इन माई हाउस एंड जस्ट लाइक दैट मैन इज नॉट क्लियर दैट मैन पेमेंट. आई कॉन्ट बिलीव इट. जबकि मैंने वो इलेक्ट्रिशियन को खड़े खड़े प्रकाश के सामने बोला था कि आपने बहुत अच्छा काम किया मेरे घर में. सिर्फ आपने ही अच्छा काम किया है बिकॉज इलेक्ट्रिक वर्क been done superb. Very clean job he's done everywhere. I can't believe that man. Like अब तक ना मैं उसकी इमेज बचाने की कोशिश कर रही थी बिकॉज आई वॉज लाइक फगेट इट. सारा उसकी करनी उसके साथ उसका कर्मा उसके साथ. उसने मेरा पैसे के नुकसान किया है. फगेट इट. बट दैट मैन रियली लाइक जस्ट डजेंट डिजर्व एनी थिंग. डजेंट डिजर्व द सिंपथी एनी थिंग. आई जस्ट नीड कांट डू दैट मैन. 2 days later. What was back pain? Yeah, size is better. Yeah. This but size. But maybe it's too upper. If it comes in the front, वो एकदम neckline के नीचे आएगा. एकदम कट टू कट होएगा. वो दिख रहा है. हाँ. ये point से neck. Yeah. इधर से. He's taking 4.5 इधर से. So the same आगे से 4.5 लेगा तो ये सही. Correct. Yeah. This का logo का. Maybe 4.5 के बदले can do 5.5 inch और नीचे. But this is good. This colors are not good. But sizing is good na na. Logo should be smaller or is it? Because logo smudge ho gaya kya? Logo ka color to off hai logo ka. Wo fix ho jayega. I'll tell him to reference. Is bar this is not come clean also. See the edges of the alphabets. Wo utna screen mein hota hi hai. Nahi but last print mein nahi hua tha. सामने सामने करा के दोनों क्योंकि ये तुझे क्या लोगो छोटा करवाना है. मुझे लग रहा है थोड़ा बड़ा है बट अगर लोगो छोटा करवाना है तो वो मतलब कप पे के प्रोपोर्शन में बहुत और वो पिक्सेलेट और हो जाएगा और वो No, I think the logo is fine now. The overall design looks good. Because the overall design is so attractive. But the logo is still subdued and it's not in our brand colors also. This is not a pink, na? No. Ours is lighter.
days later. ये सारे डब्बे सिर्फ तब खाली होंगे जब हमारा पूरा का पूरा स्टूडियो रूम रेडी होगा. एंड स्टूडियो रूम में इन लोग ने अभी पीयू की पूरी घिसाई कर रखी है. सो दिस आई एम नॉट प्लानिंग टू चेंज दिस. दूर से इट लुक्स फाइन, जितना नजदीक आओगे उतने प्रॉब्लम्स पाओगे. ये पीयू वालों ने मुझे बोला कि इन लोग ने कम मटेरियल भी वापरा है और बराबर आपको फिनिशिंग दिया नहीं है. फिनिशिंग तो खैर मुझे भी दिख रहा है, बट उन लोग ने बोला कि कम मटेरियल वापरा है, विच इज वाई ऑन सच अ सिंपल पुल द MDF केम आउट. लाइक यू कैन सी दिस MDF हैज ऑलरेडी, लाइक यू कैन स्टार्ट सीइंग द अंदर का मटेरियल. इज बिकॉज उन्होंने बहुत कम पेंट यूज किया है. इमेजिन इस चीज के लिए उन लोगों ने मेरे से 1,00,000 रुपया लिया था खाली ये चीज करने के लिए, पीओ चढ़ाने ऑन दिस एंड दिस. दैट फुल 1,00,000 गॉन टू वेस्ट एब्सोल्यूटली हर्ट्स माई हार्ट. क्या कर सकते हैं. एनी वेज, न्यू टीम इज नाउ चार्जिंग मी अनदर 52,000 टू ओनली डू दिस वार्डरोब. बट ये लोग अच्छे से, एकदम अच्छे से घिसाई करे तो अब एकदम स्मूद हो गया. इफ यू टच दिस यू कैन फील द फील दैट आई वॉज नॉट गेटिंग पहले. पीयू का जो फिनिश आना चाहिए वो नहीं आ रहा था पहले. सो नाउ दे हैव कम्प्लीटली घिसाउड द एंटायर वार्डरोब और ये पूरा ही हम वापस करवा रहे हैं. ये और ये स्लाइडिंग डोर इज गोइंग टू हैपन अगेन. सो दे हैव घिसाउड एंड दे हैव पैक्ड. सो टुडे दे आर ब्रिंगिंग द मशीन एंड दे आर गोइंग टू पीयू. तो जिसके लिए फज कैन नॉट बी इन द हाउस, तो फज इज बीइंग ड्रॉप्ड ऑफ टू मम्मीज हाउस बिकॉज दैट पेंट इज नॉट गुड फॉर यू बेबी. इट्स नॉट गुड फॉर यू. चलो लेट्स गो मम्मा हाउस. आई कांट वेट फॉर द हाउस टू कम टुगेदर गाइज. बेबी स्टेप्स. ये जो पेंट है वो भी मैं रीडन करा रही हूँ बिकॉज पेंटर्स ने ये भी मेरी पूरी मोल्डिंग पट्टी खराब कर दी. नाउ आई डोंट नो इफ द मोल्डिंग पट्टी वॉज ओनली बैड, विच आई डोंट थिंक, बिकॉज लकड़ा आई थिंक ये रेडी ही आता है तो ये नहीं खराब होगा. ये लोग ने इस तरीके से लंबी डाला है इस पे कि पूरा इतना शैबी तरीके से पेंट किया. यू कैन सी द लकड़ा ऑन द इनसाइड, यू कैन सी द डेंट्स इन द होल. इट्स अ वेरी शिटी जॉब डन. आप सीलिंग पे भी देखोगे तो इतना पतला पेंट घुमाया है ना कि यू कैन एक्चुअली सी द पीओपी शीट्स नीचे का ऑल्सो. सो see the finishing is just not there and I'm getting the entire painting also in the living room redone. bedroom mein chhod rahi hu because bedroom mein sirf itni hi deewar pe paint hai aur ceiling pe paint hai so I'm just going to let it go. I don't want to mess up the bedroom. is the one safe corner I have jahan main soti hu aur shanti se reh pati hu jab ghar mein kaam chal raha hai. so I don't want to touch the bedroom at all. right Fudge, we sleep right, we sleep over here, we sleep, we don't want any more workers in the bedroom. okay. Okay, bedroom we are not touching and kitchen we are not touching. We are happy with these two rooms. We are not going to let anybody enter those places. Living room kar denge aur studio room kar denge. Main aap logo ko bol rahi hu ki maine Shalini ko bahut time se nahi mili hu. Main khud ki maa ko bahut time se nahi mili hu. Literally haven't come to mummy's house in 3 weeks I think at this point. Main aati nahi hu udhar because main udhar itni consume ho jati hu घर के काम करवाने में कि आई हैवंट कम टू मम्मा'स हाउस, आई हैवंट कम टू द रेंटल हाउस एट ऑल. आई नीड अ टुडे नाउ ऑफ कोर्स क्लीन अप बट आल्सो मीट माय मदर आफ्टर लिटरली अ वीक. बट शी कम्स टू माय हाउस बट आई हैवंट कम हियर. फजू इज वेटिंग ऑन मी. कब उसको घर जा रहे हैं. फजू दे बॉट अ न्यू डॉग इन योर दिस. देयर इज अनदर डॉग इनसाइड. आर यू रेडी. शॉट्स. मम्मी किधर है. अच्छा है ना. See the carpentry work in my mother's house. 8 साल हो गए but it's done so nicely, so cleanly. कहीं पे भी कुछ भी इशू नहीं. ये सब भी इतना अच्छे से क्लीन तरीके से किया. मेरे घर का आप देखोगे ना रो दोगे. Hello mother. Hello. How are you? I'm not good. Why? What happened? Very hot. It is very hot. The summer's killing. Yes. The Switzerland ke photos. It's so like. I wish we were in Switzerland this time. I know, right? Oh, it's my Fudge! Oh my God, Fudge has come, so cute. Mummy, you have to show that excitement to see you. Me. I have come to your house after 3 weeks. Yeah, I know, but you know, Fudge is like Fudge. You missed me, Fudge. No value in here, घर में. Hello, all these candles I bought for my house. Okay, you're burning them. Yes. Those candles are mine. One I brought from Dubai. One I brought it from Body Shop for my house. What? हमारे बाजू वाले उल्टा मेरे को पूछ रहे थे तुम्हारे कॉन्ट्रैक्टर का नंबर दे दो उनको काम कराने का था. क्यों ऐसा किए. हेलो. हाँ सुन रहे हो आप. क्या कुछ जवाब दे दोगे कि नहीं दोगे. क्या जवाब दोगे. आप बोलेंगे सब काम खराब कर दिया. आप बिलीव नहीं करोगे. आप आके देखो खुद. मैं झूठ बोलती हूँ. पीयू करा रही है, पेंटिंग वापस करा रही है, फर्नीचर का कितना बहुत. अभी लैमिनेट तो अंदर का बेडरूम का जो तुमने गड़बड़ कर दिया वो चीप क्वालिटी का डाले वो तो अभी बदली हो ही नहीं सकता है.
वो तो 3 लाख तो समझो बर्बाद ही हो जाएगा अगर बदली करने जाएंगे तो, वो छोड़ दो, वो अंदर की बात है, वो हो गया। दरवाजे को पूरा अलाइनमेंट वो दरवाजों का वापस करा रही है, इतना 5-6 लाख रुपए का नुकसान है इसमें, क्या बोलेंगे आपको? आपको आप खुद आके देख लो, काम उसने अभी तक काम भी अपना पर्सनल काम चालू नहीं कर दिया, शूट वगैरह, खाली किचन परफेक्ट हो गया तो उसने किचन का वीडियो डाला है। हम तो झूठ भी नहीं बोलते, वो तो जो है वो सब सोशल मीडिया पे लग ही जाए चले ही जा रहा है ना, हम तो कुछ बनावट तो कर ही नहीं रहे। आप एक बच्चे के पर्सपेक्टिव से या बच्चे के उसके हिसाब से आपको करना चाहिए था ना कि एक बच्चा इतना मेहनत कर रहा है तो उसका घर में अच्छे से बनाओ। चलो आगे चल के तुम्हारे कर्म ही तुम्हारे आड़े आता था, इतना अगर इतना भी आप ख्याल करके करते थे, अच्छे आदमी देना चाहिए था, भले आप कितना भी पैसा लेते थे हमको दुख नहीं होता था, पर अभी हमारा टाइम कितना खोटी हो रहा है, कितने ब्रांड्स का काम हेल्ड अप हो गया है, मालूम है आपको, वो शूट नहीं कर पा रही है, सब सामान इधर उधर तितर पितर हो गया है। बहुत बहुत गलत किया प्रकाश भाई, मेरा भी घर आपने बहुत गड़बड़ किया था, फिर भी मैंने चला के ले लिया बाहर वाले आदमी लोग से, आपके ही आदमी लोग को वापस पैसा देके मैंने किचन का करवाया, बहुत कुछ करवाया, पर मैंने मेरा दिल इतना नहीं रोया जितना आज मुझे बहुत अफसोस हो रहा है। मैंने सारा को कितना मना की थी, मत कर बेटा, मत मत दे प्रकाश अंकल को, नहीं हो पाएगा। वो बोली नहीं मम्मी तुम्हारा घर बहुत कारपेंट्री का बहुत फिनिशिंग बहुत अच्छा काम किया है तो मैं प्रकाश अंकल को ही दूंगी करके, उसको इतना विश्वास था आपके ऊपर, जबकि मैंने उसको सामने से मना की थी, इतनी बार मना की थी मैंने, ये आपने बहुत बहुत गलत किया। This spineless man is not gonna say anything. Every day, Papa also सुना उस दिन, I also, मेरे को तो ब्लॉक ही कर दिया उसने, उसको और कुछ फोटो भी नहीं भेज सकती कि कितना और नुकसान हो रहा है। जैसे जैसे मिस्त्री लोग देखते हैं, वो लोग बताते ना ये बराबर नहीं लगाया, ये नहीं वो नहीं। वो लॉफ्ट भी खाली थूक मारी का लॉफ्ट बनाया है, जो 60,000 लिया है लॉफ्ट में, द नाउ ही इज पुटिंग न्यू हार्डवेयर इन साइड द लॉफ्ट टू मेक इट टू इज द फुल्ली नॉट अलाइंड यू नो दैट लॉफ्ट। आई टोल्ड देम पूरा रंदा मारने का तो मार दो, क्योंकि वैसे भी पेंट में वापस कर आ ही रही हूँ। कल जब शूट चल रहा था वो लॉफ्ट का डिस्कशन पापा ने किया। चलो अभी क्या फायदा, ऊपर का घर खाली करते वही ना, कुछ फायदा नहीं है ना, नहीं जान जलती है, कोई मतलब ही नहीं है, वो कुछ करने वाला नहीं है, वो कुछ नहीं करेगा। मैंने उसको लिटरली इतना भी बोली कि तू अभी नए कारीगरों का तू पैसा दे, क्योंकि तूने कितना नुकसान कराया है। मैंने उसको बोली ना, नहीं वो नहीं देगा, वो नहीं देगा, वो आदमी ऐसा है ना, जिसने तो सीधे सीधे पापा को खड़े खड़े बोला मेरे पास पैसा ही नहीं है, मैं दूसरे वर्कर को देने के लिए मेरे पास पैसा नहीं है, जबकि मैंने फुल पेमेंट की तो तू क्यों वर्कर को नहीं दे पा रहा है? 16 लाख के हवे में उड़ता है। हालांकि ये बाजू वाली मेरे को बोली थी कि तुम्हारा कॉन्ट्रैक्टर ने बहुत अच्छा काम किया है तो उनका नंबर देना, तुम्हारा घर बहुत अच्छा लगा। मैं बोली एक्सटीरियर ग्रैंडियर से मत जाना, क्योंकि ये सब माल हम लोग ने लाए थे तो बहुत डिफिकल्ट है आदमी। हाँ। जो भी तो मेरे को भी ना कल तहा घर पे आया, ही वाज लाइक अच्छा तो लग रहा है, तुमने क्या सोशल मीडिया पे डाले? मैं बोली तेको बाहर से सब अच्छा दिखेगा, क्योंकि वो सब मैंने खरीदी हूँ। हाँ। जो भी बाहर का माल है वो मैंने खरीदी हूँ ना, टाइल्स हम लोग ने खरीदे, हमारा पसंद था, ये सब चीजें हमारी पसंद थी, ये भी टाइल्स हमारे, तो ऑब्वियसली व्हेन यू ब्रिंग ऑल द मटेरियल यू आर जस्ट असेंबलिंग इट, एंड बट ही इज आल्सो सपोज टू पे नो मटेरियल्स, यू आर चीटिंग ऑन दैट, या एवरीथिंग इज चीटेड राइट। बैग्स मैंने बोली थी ये घर में रखो, दे आर ऑल गुड, आई नीड नो, दिस इज माई फेवरेट, व्हेन आई गो टू Where you'll go? Any beach place we go, any धूप लगती है तो अच्छा, बहुत धूप से प्रोटेक्शन मिलता है उससे। ये बोल ये सब ये घर में रखो तो it can be like common stuff to use when I'm out of this house when I go, not the necklace, these bags. Necklace is to give away. Yeah. And these bags. Necklace and bangles. Bangles keep bangles actually. Oh, one last time. Oh, you put their furniture back? Yes, then. See, Faj has got an excuse. But paper is there? Oh, this plant is still here. Paper is there? What is remaining then, my saman? Good boy. Come and see now. So, I start from here solving. What do you want from this? Check every nook and corner because TV ka remote nahi mil raha hai, mummy. A few hours later. Come, aaiye padhariye. Jo ghar bana nahi hai aur messy hai. That smell is... The view is so pretty. Yeah, the view is everything. यही से sunset दिखता है ना? नहीं नहीं bedroom से. पूरा Mumbai. Bombay. Very nice. You're living out of the boxes. Yeah, yeah, yeah. Which is why I was not meeting you or. Oh, this wow, nice touch, yeah, Sara. This is very nice. Thank you. आज ये loft fix कर रहे हैं ये लोग. Yeah.
जो बनाया ना उसने बराबर नहीं बनाया तो इन लोग अभी फिक्स कर रहे। या अंदर पूरा स्टोरेज उसे लेवल में नहीं बनाया था तो ये लोग अभी लेवलिंग कर रहे। तो फिर ये इसका फिर वो कैसे जाएगा पानी का, तूने इसको कवर कर दिया ना। ये पानी का पाइप फायर पाइप तो बोल रही है फायर के लिए, बाहर स्पाउट्स है ना वो दिख रहे, स्प्रिंकलर्स है ना, स्प्रिंकलर्स है वो फायर टीम आके करके जाती है तुम्हारे डिजाइन प्लान के हिसाब से, तुम जैसा बोलोगे वैसा हो जाता है। इस कलर का सोफा ये आई रियलाइज इट्स माय हैप्पी कलर एंड या दैट्स व्हाई माय स्टूडियो इज आल्सो फुल्ली पिंक सी द यस आज Thank you, baby. I wanted you to come when it would be fully complete. But it's okay. This is my bedroom. Choice to tune achhi. Thank you. 10 points for that. Thanks. Out of 10. This is when. Ooh. What a view. बेस्ट व्यू मैंने बेडरूम में मेरे लिए लिया। बहुत सोच समझ के यूटिलाइज किया इस स्पेस का, रियली पूरा जब हो जा रहा है। अरे इट वाज फुल्ली रेडी, वी विल वी लिव्ड इन हियर, वी वर्कड फ्रॉम हियर एंड देन वी आर नाउ हैविंग इट बिकॉज़ नाउ द फिनिश वी आर गेटिंग दिस शाइन। इट वाज नॉट लाइक दिस बेबी, सो पैची, इट वाज सो रफ, यू वोंट बिलीव दिस हैज बीन डन प्रॉपर्ली बाय हिम, सो आई एम नॉट टेलिंग हिम टू घिसो दिस। इस पे बहुत इधर ये स्क्रैच का मार्क दिख रहा है, इस पे स्ट्रीकीनेस दिख रहा है, लाइन लाइन दिख रहा है, बहुत ज्यादा दिख रहा है। ये मशीन इन लोग लेके आते पीयू करने के लिए, ये नीचे करना पूरा मार देंगे। कौन सा चार तार वाला पूरा वापस मारोगे, चारों चार पूरा मारेंगे, ऊपर का ऊपर ऊपर है, ये नीचे से दिख रहा है। और तो बबल्स भी, ये देखो बबल्स है, किधर है बबल्स, ये छोटे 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 छोटे, या इधर बुलबुले आ गए। हां वही तो, उधर कॉर्नर पे उसी दरवाजे। हम्म, आई एम पुटिंग चिमनी आल्सो ओवर हियर। अभी तक तो हां या अभी तक तो कुछ हुआ नहीं है डैमेज हीटिंग से, पर इतने लोग कमेंट करके मेरे को बोले तो मैं बोली चल। हां, डक्टलेस चिमनी जाती है, यस, टेक्नोलॉजी इज वेरी एडवांस्ड, नॉट दैट एक्सपेंसिव, 10 under 10,000 चिमनीज मस्ट। अरे ब्रो लिटरली ओनली कुक वंस, नाउ आई एम लिविंग सिंस 1 month, अभी तक कुछ येलोइंग कुछ नहीं हुआ है, देख। चल तू अभी ना करे, पर बाद में भी कर। हाँ बाद में के लिए रखी है ना उसने, इधर स्विच एंड सॉकेट का सब प्रोविजन शी हैज गिवन मी। पूरा तेल चिपकता है। आई एम एक्चुअली ओनली गेटिंग इट डन बिकॉज अंजलि स्टिल इन लाइक शी इज देयर, सो आई एम लाइक अभी कर लो। अ लिटिल लेटर ये पूरा उन लोग ने अंदर से ना एंगल लगाए और फिर ये रंधा मारे बीच का, उन लोग क्या बोले ये भी बाहर था आपका और ये अंदर दब गया। आई विल शो यू व्हाट दे डिड। I know the air language. खोल सत्यम आता है ना। See what they did. क्या अच्छा अच्छा वेट लगाया बराबर बराबर। क्योंकि लटक रहा था ना दरवाजा बराबर। ये पूरा चेंज किए उन लोग ने ना, दो ही हिंज दिए थे, तीन हिंज लगता है सो दैट यू कैन, हाँ इतना वेट लेने के लिए। ये भी चीप क्वालिटी का कुछ लगाया था, ये अच्छी क्वालिटी का लगा है और ये भी लगाए तो अब इट विल नॉट लटको। नहीं नहीं मैं मम्मी को खाली दिखा रही हूँ इन्होंने क्या किया। एंड ये जो बाहर था ना उस पर रंधा मारे तो अभी पेंटर वैसे भी पेंट घुमाएगा, तो दे वर गुड कार्पेंटर्स। ओके ऑल दैट आल्सो सी दे फिक्स नो नाउ दैट दे मेंडेड एवरीथिंग। दिस ग्लासेस आर पुट, एक सनमाइका पे भी अभी स्क्रैच नहीं है, इस पर पूरा अच्छे से कर दिया उन लोग ने। ये देखो पूरा अभी जैसा चाहिए था वैसा मिल गया। ये भी स्विच बोर्ड छोटा करके प्रॉपरली मेजर करके इसमें ला ले, पहले उन लोग ने खाली ये स्विच बोर्ड के लिए वो कांच को ऐसा अजीब तरीके से काटे थे। सो मच ही ओवर चार्ज जस्ट फॉर एवरीथिंग टू कॉल द मनी एंड सैट। द नेक्स्ट मॉर्निंग
और आप जिप्सम क्यों निकाल रहे हो इधर का क्रैक का? वो आज डाला है, वो पट्टी नहीं डाला है, पट्टी डाल के उस पे खिला मारना चाहिए तो पकड़ के रखता है। तो ऐसे ही खुला वायर डाल दी इन लोग ने? खुला वायर वैसे थोड़ी पड़ता है क्योंकि काला वाला पट्टी आता है ना, हाँ, वो डाल करके खिला मार के ऐसे ऐसे कस देते तो ओवर नहीं चलता। आई एम गोइंग टू गो एंड शूट दैट प्रकाश नाउ, आई एम सो इरिटेटेड एट हिम नाउ। All this work is his job, no? See how? इसलिए वो क्रैक आ रहा है बार बार। अभी किसको बुलाना पड़ेगा? अजी तेरा फोन उठाया? हाँ उठाया था, 4 बजे आएगा। 4 बजे आएगा बोला? लाइट वाला है ना? हाँ 4 बजे आ रहा है। तो आ रहा है तो उसको बोलिए इसको खोल दे, पट्टी डाल दे। उधर तक खोलना पड़ेगा पूरा। Anyways we are getting the lights removed because while they repaint. Just got home from the gym. Abhi living room is completely packed. It's a working Friday, but I've given impulse team work from home because Abhi living room ki ghisai shuru hogi painting ki. All this double work that these idiots have done, na, it's causing so much loss of business to me. It's not funny. Time and effort and money. My Amazon haul is also here. I got this laundry basket. It's a new laundry basket for Satya. I'm to take mere kapde ye ghar se wo ghar tak. And then I've got these napkin holder things jab mera ghar pura set up ho jayega hopefully when this dust is out, then I want to keep this in the washroom's drawer to just keep napkins in this because I don't like the culture of having the napkin on the kya bolte usko like mere ye bathroom mein I've kept that thing this I don't like napkin here because ek hi napkin sab log use karte rehte hain, so after that I feel like there should be like a bin culture ki aap use karo and then you put it and then we'll put it to wash or something like that, like just hold napkins in the bathroom. To wo wale bathroom ke liye, bade wale ke liye I've bought this big one and then chotu wale bathroom ke liye I've bought a chotu. It was a set of two actually, I wanted only one but do aa gaye तो कोई बात नहीं। These will go in the other washroom. For now, they'll go in my bedroom because the house is currently plastic. I ordered a new electronic device for my house this time, not for me. This is the Jimmy vacuum. It's for a mattress pro. Basically, I wanted for these stuff like. खाली इतने से गद्दे पे घुमाया एंड लुक एट द डस्ट, फुल्ली सक्ड आउट द डस्ट। ओह आई एम सो एक्साइटेड टू यूज दिस वंस दीस गाइस आर आउट, सो एक्साइटेड। ऑल माय सोफा एंड ऑल एवरीथिंग इज गोना बी वैक्यूम्ड। व्हाई टू कीप दीस थिंग्स टिल दीस पीपल लीव? आई डोंट हैव अ हार्ट टू फिल्म द बेडरूम टू टिल दीस गाइस लीव, यू नो। यू टेल व्हाटएवर यू टेल इज द वर्ड। द वर्ड इज दैट अमित इज लीविंग, दैट्स द वर्ड। 20th June he goes on his holiday, so then we'll just be getting delayed and delayed and delayed. Guys, I got this to keep napkins, but now I'm using it to store my bras. Look how perfect! I wanted an organizer जहाँ मेरे bras इसे खोले में रख सकूँ ताकि they don't get bent. You know, all the cups get destroyed, the underwires get destroyed. But this is perfect. I can keep them open only like this, like flat out laid out. पहले मैं ये use कर रही थी IKEA से. Now I have these. I'm gonna order more of this if I need it. पहले ये कबर्ड ऑर्गेनाइज करने का चालू है, सूटकेसेस एम्प्टी करे। एक्चुअली ये रूम हमेशा से हमारे लिए अवेलेबल था, वी हैव जस्ट बीन ऑल ओवर द प्लेस राइट नाउ। 20 मिनट्स लेटर फाइनली आइकिया से ये हैंगर्स आ गए और अमेज़न से ये ऑर्गेनाइजर्स आ गए एंड आई एम एबल टू मेक सम सेंस आउट ऑफ दिस वार्डरोब। दी स्लाइडिंग वार्डरोब्स वर क्वाइट अ चैलेंज फॉर मी बिकॉज मुझे आदत नहीं, आई हैव नेवर रियली ओन्ड अ स्लाइडिंग वार्डरोब, सो इट्स वेरी चैलेंजिंग कि जब इस साइड पे चीजें रखी होती है तो हम दूसरा साइड नहीं एक्सेस कर पाते और दूसरे साइड पे चीजें होती है तो हम ये साइड एक्सेस नहीं कर पाते। सो आई रियली नीड लाइक everything to be on this one side only, so I'm going to have my full side this side. So isme gym clothes hai, maine ek hi drawer banwaya hai. Honestly don't recommend sliding wardrobes, okay? If you're somebody who's making a house aur aapke paas jagah hai, get shutters only, it's most convenient, you can open both the shutters at the same time. And these are looking so aesthetic, it looks literally like a part of this wardrobe, right? Superb. इसमें मेरे ब्राज भी बहुत अच्छी तरीके से आ गए। देन पीछे हमने ये रंगीन वाले रखे हैं, तो इसमें सॉक्स है, इसमें पैंटीज टाइट्स एंड इसमें दीज आर द हेवी और लॉजरी पीसेस। दिस इज नाउ वी हैड क्रॉप टॉप्स ओवर हियर फर्स्ट, बट देन मैंने आइकिया से ये ऑर्गेनाइजर खरीदा है तो शेरन सेड कि वी कैन कीप क्रॉप टॉप्स इन दिस एंड सुपर्ब कलरफुल एंड ऑर्गेनाइज। रोज कुछ ना कुछ गड़बड़ी होता है। अभी ये निकाला है, अभी ये वायर एक कम है, एलईडी का काला और लाल है, इधर काला है ही नहीं, ये काला छोड़ दो, ये मिरर का है और ये मेन है तो ये एलईडी वाला लाल है ही नहीं। क्या वायर इधर ही निकाल देता हूँ, उनको गिनती करने में गिनती करने में तकलीफ नहीं हो रहा है तो मेरे को भी दिख रहा है। इधर ऊपर से तुम खींच के नहीं निकाल सकते हो? कपाट में ऐसा कुछ पोर्टेबल लाइट नहीं आता है क्या? ये वायर वायर का लफड़ा छोड़ो जो सीधा ऊपर लग जाए। तो
जाओ तुम दुकान में पता करो अभी घर जाते जाते पूछो इतना मेरे पास खाचा है बैटरी ऑपरेटेड या ऐसा कुछ लाइट आता होगा तो मार के खत्म करेंगे मैं इसको वापस नहीं तोड़वाने वाली उन लोग की भी गलती हो किसकी भी गलती हो अगर ये इट कम्स टू दैट व्हाट इज जिंक्स टू ओनली ब्लडी दिस थिंग अब काम छोड़ के मैं यही देख रही हूँ लोगों का काम बराबर कर रहे कि नहीं मेनी अनबेरेबल आवर्स लेटर We had installed this only itna man, but now this fear has to be repainted. This बहुत patchy painting हुआ था ऊपर. पहले खोलना पड़ेगा उसको, फिर check करना पड़ेगा कितना length है उसका. आपको लगाए कौन? But खराब नहीं होएगा ना? नहीं अभी तो खराब नहीं होगा, लेकिन अगर ऐसे ही नीचे रखेंगे तो. नहीं नीचे मत रखो, डब्बा भी नहीं है मेरे पास, नीचे मत रखो. देखो कितना लटका सकते हो ताकि वो लोग अंदर घुस के कर सके बस उतना ही कंसर्न है कर दो दिस पीयू हैज बीन कंप्लीटली फिनिश्ड नाउ एंड इट्स लुकिंग रियली नाइस एग्जैक्टली हाउ वी विजनड इट इन द फर्स्ट प्लेस ये भी डोर भी हो गया है बट अभी इन लोग पेंटिंग कर रहे तो सब पैक्ड ही है थोड़ा संभाल के पकड़ो भैया गिर जाएगा आप कैसा एक ही हाथ से पकड़ो तो भी आप कैसा पकड़ो चार उंगली से फिसला तो गया All right, they've brought it down now so that these people can paint easily in that arch. अभी घिसा ही हो गया इसका कल तक कल मिलेगा ना ये कमरा पक्का Later. Today's Tuesday और आज finally थोड़ा motivation आया so I'm filming some content for you all. I did a life update video जिसमें सारा कुछ बैठ के I have updated. Actually ये vlog में हो जाए became a little lost in between because Sunday रात को हमारा accident हुआ था And it really threw me off. I have shared about that in the life update video. तो अब तक आप लोगों ने देख लिया होगा. Don't want to relive that. But right now I'm filming a West Side haul because West Side से हम लोगों ने कुछ चीजें ली है. शालिनी और मैं गए थे. So I thought I will do like a sit down haul video, which will also be up before this vlog because honestly these moving vlogs I have no idea कब जाएंगे मेरे चैनल पे. तो अभी जो है वो है. बस यही मैं जो आपको बताना था. A few minutes later, these new painters literally spend one day to just pack our house. मतलब सारी चीजें बराबर पैक करने जो लास्ट सेट ऑफ पेंटर्स थे उन्होंने कुछ भी पैक नहीं किए थे लिटरली उनके जाने के बाद तीन दिन तक तो सत्यम सब चीजों की सफाई कर रहा था बिकॉज ऑल ऑफ दीज एजेस एंड ऑल स्टिल हैव पेंट इवन सी योर ऑल ऑफ दिस पेंट इज स्टिल देयर दिस इज ऑल द लास्ट पेंटर्स का वर्क रियली शैबी लाइक दे नेवर पैक्ड एनीथिंग ऑन टेलिंग देम नहीं गिरेगा नहीं गिरेगा अरे जानबूझ के थोड़े गिरता है लाइक ऑल ऑफ दिस इज स्टिल देयर ये तो किचन टूर अपन ने कर लिए बट ये सब मेरे को अभी दिखा जा रहा है have told the new painters to just like you know remove it and leave right now I'm going to caf that's a chimney shop hamara hobby wahi se hai so I've decided to put a chimney because aap log sab mujhe bol rahe the ki sara chimney laga lo the fumes are not good for you the cabinet can also get spoiled the cabinet can get spoiled that I already knew but abhi tak to hamare cabinet ko kuch bhi nahi hua hai but just in case for the future decided to get it done now only anyways the house is still in working condition so I was like better late than never putting a chimney going to buy a new one dad has already checked and he's shortlisted one to main unke sath hi ja rahi hu the guy also did a site visit for us and checked ke hamare wo jo cabinet anjali ne choda hai beech wala usme chimney aana hai to usme kitne dimension mein aayega and then anjali will make a new shutter for the top section so yeah let's go ye wala ha looks good and this is opening badi zara open ke batao na koi filter diya hua 10 to 15 days mein cleaning karna padega कैसे क्लीन करते हैं इसको ये फिल्टर जो है ये रिमूव होता है यहाँ पे ऐसा प्रेस करके बाहर पुश करेंगे तो ये निकल जाएगा फिर इसको किससे धोने का इसको हॉट वाटर में 10 टू 15 मिनट सबको भिगो के रखना रहेगा अच्छा नॉर्मल आप डिटर्जेंट से भी क्लीनिंग कर सकते हैं इसका अलग से लिक्विड आता है उससे भी आपको आप क्लीनिंग कर सकते हैं फिर सुखा के आपको यहाँ पे लगा अच्छा बटन जो मोशन सेंसर नहीं है इसमें नहीं सेकेंड स्पीड एंड थर्ड स्पीड और यहाँ पे एलईडी लाइट्स आ जाएंगे This one she's saying no because अपना दाढ़ो दिख जाएगा ना ग्रेनाइट से This is better, no, yeah, too. इसका वो ऊपर का ऑप्शनल है क्या बट लेना तो एक ही यूनिट है ना हाँ, वो साथ में आएगा
Oh, wine chiller. I wanted this so bad. This was in my design also, you know. Phir maine Anjali se cancel karwai kyunki humko storage chahiye tha. Guys, finally it feels like this room is coming together. Chandelier is back to its normal position. ये पूरा वापस paint हो चुका है. वो दीवार अभी गीली है. Painters just left and the PO is looking so good. Remember how there was a big plop of paint over here? बुरी तरीके से किया था वो previously. अच्छा ये finish जो आ रही है, ये जो smooth finish है, ये ही नहीं था पहले. It's matte. It's not shining. The next day. Sunday and Chrisanna has come to help me set up the arches to style them so that for this shoot we have like this beautiful setup. But फिर मैं उसको हाथ नहीं लगाने वाली हूँ because I anyways need it every day for my backdrops only for my videos. That's the whole purpose of making them. These lights, you know, these lights, Chrisanna, in 1x they flicker because I think white and yellow mixes. Flicker only. You'll have to adjust the brightness to keep it steady. Oh, how do you adjust it? On your phone. These are not adjustable. Your phone lighting. Oh, phone. That that exposure. Okay. Exposure would be the right term. Yeah. Then got it. Oh yeah. अरे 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 देखो videographer का interior designer एकदम. And me and Sharon have been like, you know, how we'll film like this? How we'll film? We've been wondering. Superb. I feel like, you know, this and then this will become very repetitive. Like. Correct. So this is keeping it thoda balanced. Okay, got it, got it, got it. That is the reason. Like books also, see, I put it in a V. Hmm. Letting the highlight be your upper cut. I'm happy with the center for sure. I like how this is also not just that. I'm confused. Don't have to keep both the family pictures. One I've kept for the living room. I'm also thinking I want to move these books down because that's black. Candles, Prada box. What candle is black? This is the dark amber and oud. This I want to use in your walk. No, this is grey. You have a lot of browns, and maybe you can do the browns here. I have more bags out, but these won't stay actually. Yo, these MKs are brown. Ma'am, Juta? Yeah. Surprisingly, I don't have a lot of black shoes. This is. Sara, for so long I'm asking you for things. Now everything is coming out. You didn't ask. I didn't know all this has to go in these shelves. Of course. Somehow Chrisanna has put my saddle on this. First it was inside the box only. Only for today's video it is going to be out, guys. Uske baad hi andar jayega. Mat jal ke ye dono bag pe main dust aane do. I swear. So you're contemplating exiting dust bag nikalna. Haan, dust bag bhi nahi nikalne wale the if you wouldn't have come. We were going to keep it in the dust bag only. A little later. How excited are you? I'm very excited. I am very excited. Finally. Nobody will understand what I'm feeling right now. Like, except you. You will understand. And once this goes live. That is achievement. That is like, that's it. It'll feel like freedom to live in my house. Because I hate hiding anything from the internet. Hi guys, what's up? Welcome back to my channel. Welcome to the Sara Squad Studio. क्या बोलते हो? क्या? लग तो मस्त रहे. हाँ, क्या problem है? मेरे को ये top light ही alter करके चाहिए. वो कर देता हूँ. मजा तो आया है, मजा आया है shoot में. अमित, अगर आप अच्छे से फटाफट shoot कर दोगे ना, शायद आज ही bedroom tour डाल पाऊँगी अमित. Bedroom tour तो हो गया. अब बे मेरे को दे ना, आज खत्म कर. देख 5:30 हो गया. कब स्टूडियो के बेडरूम को बोल रही है? लेट्स फिनिश फिल्मिंग दिस सो आई कैन एडिट एंड अपलोड बेडरूम टू टुडे. टुडे इज संडे, इट्स माय अपलोड डे, बट वी आर हियर शूटिंग. ये बैकड्रॉप में शूट करने जो मैं तरसी हूं ना गाइस, लाइक आंखें तरस गई अपने आप को इस बैकग्राउंड में देखने के लिए, बिकॉज आई हैड द डिजाइन इन माई हेड सिंस फॉर एवर. Adulting is like the hardest thing ever. We got inspired at Impulse Coffees and now we have a t-shirt that says coffee because adulting is hard. And it is literally based off of true events of my life. Bikre haal ho rakhe hai. And coffee is the only savior. So it's like this
crazed out person sitting in a big cup of Impulse coffee, drowning herself. This is literally me. And सारे bills हवा में उड़ रहे, battery low चल रही है, laptop फेंक दिया है, सब कुछ फेंक दिया है. And it's such an inspired and cool teacher. I love the color. It's gonna be my new favorite fit. It's a very nice shade of pink. If you can see, natural light में ऐसा दिख रहा है. That was artificial lighting मेरे mirror के पास. And we've gone for like purple and grey accents on the design. इसकी fit is the same fit which is on Iced Coffee Is My Lover. जो yellow t-shirt हमारा absolutely sold out हो गया था. जैसे ही launch हुआ उसके within 1 month we sold out completely of Iced Coffee Is My Lovers. Same fit, same fabric, same material, because we know that you guys love that t-shirt so much, so we've not changed anything about it. Thoughts, ma'am? Espresso yourself, Sharon is wearing today. Yes, now we are clearing that stock to make way for new stock at Impulse Coffee's Apparel. This is the 2024 collection, part 2. Mere shoot ke liye sirf do pieces aaye hai, because we are going to shoot amidst the chaos that is happening in my house. Hum har cheez leverage karenge yahan par. अच्छा, ये इसमें ही था. संभालो संभालो. ऐसा बोल रहे हो ना? हाँ जी हाँ जी, एग्जैक्टली ग्रेनाइट को टच मतलब. अच्छा, ये खोलेंगे तो पीछे का ये दिखेगा क्या पेंट? ये इधर एक पेंट मार दो फिर. तुमने मारे इधर ये दीवार पे? हाँ, बट देखो ये दिख रहा है. हाँ, कल आओ फिर आप लगाने. आज मत लगाओ ये. कुछ नहीं है, बता देता हूँ, बस वैसा टांग देंगे. दो स्क्रू पर है बस, चिमने बाहर निकाल लेंगे वो इजीली. संभालो मेरे कैबिनेट. नहीं लगेगा मैम, ये देखो दो स्क्रू है ना. हाँ, बस वो स्क्रू पर है, चिमनी ऐसा उठा के बाहर ले लेंगे, कलर मार के फिर चिमनी ऐसा हैंग कर दे बस. और ये पीछे का ये ऊपर बता देता हूँ, वो भी एकदम सिंपल है. ओके देन, बट यहाँ तो कुछ नहीं जा रहा है. हाँ, तो ये फिल्टर पे है ना, तो ये इतना एयर निकलने की जगह है ना. नहीं, इधर कैबिनेट आने वाला है ऊपर. अभी हम लोग कैबिनेट बनवाएंगे. कैबिनेट बनेगा ना तो, बट वो फोल्डिंग वाला बनवाना. हाँ, हाइड्रोलिक पे. हाँ, चिमनी आप चालू करोगे तो वो खोलना रहेगा आपको. अच्छा, कैबिनेट भी खोलना रहेगा. अच्छा, धुआं ऊपर से जाएगा मतलब. हाँ, आप बोल रहे हो नॉर्मल डीप फ्राई है सेकंड, ज्यादा डीप फ्राई है तो थर्ड. अच्छा, नॉर्मल कुकिंग के लिए वन ना? ये वन है, ये इस पे देखिए दो दिया हुआ मार्किंग, ये थर्ड मार्किंग है इस पे. ये सबसे हाईएस्ट स्पीड है आपका. अच्छा, ओके. ये आपका ऑफ का फंक्शन है, बाकी जब भी आपको वीकली ना, ये फिल्टर आपको निकाल के धोना रहेगा. कैसे? पानी से? गर्म पानी सर्फ लिक्विड से. बाकी एवरी 6 मंथ में आपको बुला के सर्विसिंग इसका कराना रहेगा. अच्छा. 24 hours later. इसको बोलते हैं कैपिटलाइजिंग ऑन योर दुख दर्द. हमने जाके फोटोशूट भी कर लिया इन दिस पेंटिंग एंड मेस वाला बैकड्रॉप, बिकॉज आर टी शर्ट लिटरली सेज कॉफी, बिकॉज अडल्टिंग इज हार्ड. मैं नाश्ता कर रही हूँ, हमारा शूट हो गया. ये एक शॉट लेने के लिए आज अमित आया है, बिकॉज आज हमारे पेंटिंग का लास्ट दिन है. होपफुली लेट्स गो. अमित, तो कौन से ब्रांड की रही है? मैं अकेला नहीं हूँ. नहीं नहीं, दिखाओ. बहुत बहुत कंफ्यूज होते हैं. ठीक है, लोग कमेंट करके बोलेंगे कि ये ब्रांड का नाम क्या है. गाइस, एक सेकंड में तुमको पढ़ना है. ठीक है, क्लोई ना? ये पता है, जिसको नहीं पता वो छोले ही पहने. Good morning guys, I think this vlog is a little all over the place. I have been here and there and everywhere, and my hair is also here and there and everywhere. But yeah, finally we are all done with our work. The painters left. कल मैं एक इवेंट पे गई थी, शार्लेट टिलबरी का इवेंट था, तो मैं उधर गई थी. और जैसे मैं घर आई, the घर was painter free, paint free, that smell free. And these painters did such a good job. Alhamdulillah, now I actually feel happy. This all patties पे जो उन्होंने पहले वाले painters से पता नहीं क्या material डाल के इतना lumpy बना दिया था. Edges were not clean. Everything they've painted very nicely. Like now, if you come home, you'll see that like that glow up. You know, जो fresh paint कराने के बाद आपकी दीवारें जैसी लगनी चाहिए. Absolutely made such a difference. Like मुझे ऐसा realize भी नहीं हुआ कि paint के साथ भी लोग scam कर सकते हैं. मालूम है, Royale बोल के कुछ और use करेंगे. Definitely the previous painters didn't use Royale paint. Because I don't know, either they mixed a lot of water and didn't use enough, or they just did not use Royale जो बोला था. But इनकी पेंट और उनके पेंट में लाइक शेरिन वाज लाइक पक्का इन लोग ने कुछ ना कुछ गलत ही यूज किया, बिकॉज दिस नाउ लुक्स सो डिफरेंट. आई एम सो ग्लैड वी पेंटेड द किचन आल्सो. लिविंग रूम थोड़े दिन दिक्कत हुई, बट अब लाइक घर माशाल्लाह बहुत क्लीन लग रहा है. आई विल एक्चुअली लीव द नंबर ऑफ अमरनाथ जी, हु इज द पेंटर जिनको कॉन्ट्रैक्ट दिया मैंने ये पेंटिंग का, बिकॉज ऑनेस्टली पी यू एंड पेंटिंग
बोथ हैव बीन डन सो वेल. फ्यूचर में मेरा कोई भी घर होएगा तो इंशाल्लाह लाइक इट्स अ गुड रेफरेंस एटलीस्ट फॉर नाउ इन 2024 व्हेन आई हैव मेड माय हाउस. दे हैव डन अ वेरी गुड जॉब इन पेंटिंग एंड वेरी रिस्पॉन्सिबल ऑल्सो. यू नो जब मेरा पीयू उन्होंने पहली बार चढ़ाया पूरी स्ट्रीक्स आ गए एंड इट वॉज बिकॉज द मटीरियल द प्रीवियस गाय यूज दे डोंट नो ना, तो फिर वो केमिकल मिक्स होकर पूरा स्ट्रीकी हो गया. सो दे घिसाउड अगेन एंड दे डिड इट ऑल ओवर अगेन. सो दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी दे टुक विदाउट मी हैविंग टू इवन टेल देम. दे वर लाइक इसको वापस करना ही पड़ेगा एंड पूरा ही वापस किया उन्होंने. पूरे वार्डरोब्स वापस पीओ किए. एट दिस पॉइंट मेरा वार्डरोब 3 बार पीओ हो चुका है. सो दैट सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी शुड बी देयर इन अ वर्कर लाइक विद द किचन. स्मॉल स्मॉल थिंग्स आर गेटिंग फिक्स्ड इवन नाउ एंड अंजलि'स टीम कम्स एंड स्टिल अटेंड्स टू अस इवन आफ्टर द पेमेंट इज डन एंड एवरीथिंग. बिकॉज इतना पैसा देने का यही लग्जरी मिलना चाहिए ना कि तुम कस्टमर सर्विस भी अच्छी तरीके से करो. एनी वे गोइंग फॉर मूवी विद शालू टुडे. आई थिंक आई एंड दिस व्लॉग. आई रियली रियली डोंट नो व्हिच व्लॉग इज स्टार्टेड व्हेन एंड एंडेड व्हेन, बट अब मेरी लाइफ ट्रैक पे आएगी इंशाल्लाह.